हेलो गैस, आप लोग कैसे हो। हमें उम्मीद है कि आप लोग अच्छे होंगे गैस। हम भी अच्छे हैं गैस। आप लोग को वेलकम झारखंड रेसिपी में। आइए आज हम बनाते हैं अंडा। अंडा का सब्ज़ी हम बनाने के लिए लिए हैं कढ़ाई, और कढ़ाई में डाले हम अंडा। अब इसमें हम डालेंगे पानी। अब इसमें पानी डाल दिए। अब ये पानी डाल दिए इसमें। अब इसमें हम थोड़ा सा नमक ऐड करेंगे ताकि ये फटे ना, इसलिए। अब इसको हम गैस में रख देते हैं, गैस उबलने के लिए। अंडा को हम रख दिए हैं गैस में उबलने के लिए। अब हम जो तड़का मारेंगे उसके लिए हम लिए हैं तेज़पत्ता, ये है दालचीनी, और ये है काली मिर्च, बड़ा इलायची, लौंग। गैस आपको सामने से दिखा देते हैं। ये है दालचीनी और ये लौंग है, और बड़ा इलायची और काली मिर्च और तेज़पत्ता है दो। और हम ये प्याज लिए थे, हम 4 प्याज लिए थे। इसको हम ग्राइंड करने वाले से ग्राइंड कर लिए हैं। आप देख सकते हैं मोटा मोटा ग्राइंड किए हैं। और ये है टमाटर। टमाटर को भी हम वही ग्राइंड जार में डाल के ग्राइंड किए हैं गैस। आप वीडियो में बने रहिए, देखिए हम बनाते हैं कैसे। गैस अंडा हमारा हो गया। अब आइए इसको हम गैस बंद कर दिए थे। इसको हम छील लिए हैं। अब इसको बीच में से थोड़ा थोड़ा चीरा लगा देंगे ताकि ये जब हम ताले ना तो ये फटे ना। अब इसी तरह हम सारे को बीच बीच में थोड़ा थोड़ा सारे को चाकू से चीरा लगा लिए हैं। और इसमें थोड़ा सा हम डालते हैं हल्दी। ये हल्दी डालने के बाद है ना, जैसे तेल में डालने के बाद जो चटकता है ना, वो नहीं चटकेगा। इसको थोड़ा थोड़ा हल्दी से, इसमें थोड़ा थोड़ा हल्दी ऐसे लगा के और तेल में तालेंगे। जब ये हल्दी लगा देंगे इसकी वजह से ये तेल से छींटा नहीं लगेगा। गैस कढ़ाई हो गया गरम। अब इसमें हम डालते हैं तेल। तेल को थोड़ा हम गरम होने देंगे। तेल गरम हो गया गैस। अब इसमें हम एक एक अंडा डालते हैं। हल्के हाथों से इसको पलटेंगे। देख सकते हैं गैस ये लाल हो गया है। अब इसको हम निकाल लेते हैं एक एक करके। अब इसमें हम डालते हैं जीरा, फिर डालते हैं हींग, ये भी थोड़ा सा जल जाए। अब जो हम ये तैयार किए थे इसको डाल देते हैं। इसके साथ प्याज डाल देते हैं। थोड़ा लाल होने तक भूंज लेंगे। देख सकते हैं थोड़ा थोड़ा लाल हो गया है। अब इसमें हम अदरक लहसुन का पेस्ट डाल देंगे। ये भी थोड़ा सा इसको भी पका लेंगे। इसके साथ साथ इसको भी भूंज देते हैं ताकि इसका कच्चापन चला जाए। ये प्याज भी पूरा भूंज गया है। अदरक लहसुन का पेस्ट भी कच्चापन चला गया उसका। अब ये डालते हैं टमाटर। इसको भी थोड़ा सा भूंजने देंगे, तब मसाला डालेंगे हम। ये भी थोड़ा सा भून लिया टमाटर। अब आइए इसमें हम डालते हैं मसाला। 1 चम्मच हल्दी, 1 चम्मच लाल पिसा हुआ मिर्च, धनिया हम थोड़ा सा ज़्यादा डालते हैं। चिकन मसाला ये भी थोड़ा सा ज़्यादा डाल देते हैं। कलर लाने के लिए देगी मिर्च। अब इसको भी हम अच्छे से भूंज लेते हैं जब तक ये मसाला एकदम पूरा भुंजा के और तेल ना छोड़ दे, तब तक इसको हम भूंज लेंगे। गैस स्वाद अनुसार नमक डालते हैं।
जितना तरी रखना हो उसी हिसाब से नमक डालें। देखिए पूरा मसाला भून के तैयार हो गया है। ये देखिए मसाला पूरा हम इसको अच्छे से भूंज लिए हैं, पूरा भूंज के लाल कर दिए। अब ये साइड साइड से तेल छोड़ने लगा है। अब इसमें हम पानी ऐड करते हैं। ये हरा धनिया है, इसको हम काट लिए थे। अब हम इसको भी ऐड कर देते हैं इसमें। अब थोड़ा उबाल आ जाएगा तब हम अंडा को डाल देंगे। इसको हम थोड़ा सा ढक देते हैं उबाल आने तक। गाइस आइए देखते हैं उबाल आया कि नहीं। ये देखिए कितना अच्छा से उबाल आ गया। अब इसमें हम अंडा डाल देते हैं। थोड़ा सा इसको भी ढक देते हैं, इसको भी थोड़ा सा उबाल आने देते हैं। गैस देखते हैं सब्जी हुआ कि नहीं। अब देख सकते हैं इसको हम 5 मिनट उबलने के लिए छोड़ दिए थे। बिल्कुल बन के तैयार हो गया, ये अच्छे से इसमें उबाल आ गया है। तो अब हम इसको गैस को बंद कर देते हैं। तो गैस आज हमारे तरफ मौसम ठंडा किया हुआ था, तो हम सोचे आज क्या बनाए, तो हम सोचे चलो अंडा ही बना लेते हैं। बच्चों को भी बहुत पसंद है अंडा, तो हम अंडे का सब्ज़ी बनाए। गैस ये सब्ज़ी मेरा कैसा लगा बताइएगा ज़रूर, और मेरा वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा गैस। बाय बाय।